मध्य प्रदेश में कई जिलों में भारी बारिश के बाद बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। कई जगहों से बेहद दुखद और मार्मिक तस्वीरें सामने आ रही हैं, जिसे देखकर दिल बेहद दुखी हो जाता है। श्योपुर की पार्वती नदी में बाढ़ में मजबूत रिश्ते की एक मिसाल बह गई। ताऊ और भतीजे का शव मिला जो एक दूसरे से लिपटे हुए थे। 45 साल का राजू यादव और उसका 13 साल का भतीजा शिवम। जिस किसी ने भी इस मंजर को देखा उसकी आंखें नम हो गई। शिवम की उंगलियां ताऊ के बालों से उलझी हुई थी। ताऊ की मुट्ठी में भतीजे का पैर था। राजू और शिवम अपने खेत पर रखे सामान को बचाने के लिए गए थे, लेकिन बाढ़ के भंवर में ऐसे फंसे कि उन्हें कोई नहीं बचा पाया। तस्वीर देखकर लगता है कि ताऊ ने अपने भतीजे को बचाने के लिए आखिरी सांस तक जद्दोजहद जरूर की होगी। श्योपुर से करीब 25 किलोमीटर दूर आमलदा गांव घटना के 2 दिन बाद भी उदास है। गांव के बाबूलाल बताते हैं कि शिवम खतौली में छात्रावास में रहकर 4th क्लास में पढ़ता था। बारिश के कारण छुट्टियां हो गई थीं और वो मंगलवार को ही गांव आया था। बुधवार शाम पानी थोड़ा थमा था। भाई राजू और भतीजा शिवम दोनों खेत पर गए थे। वहां से ट्यूबवेल के पाइप लाने थे। इधर नदी में भी पानी बढ़ रहा था। देर शाम खाने समय तक वो नहीं लौटे। सुबह खोजबीन की गई तो खेत पर दोनों के शव पड़े थे। एक और ग्रामीण ने बताया कि शवों की हालत देखकर लगा जैसे शिवम अपने ताऊ के कंधों पर चढ़कर बाढ़ का पानी पार करने की कोशिश कर रहा था। उसकी उंगलियां राजू के बालों में उलझी हुई थीं। राजू की मुट्ठी शिवम के पैरों को थामे हुई थी। पड़ोसी ने बताया कि शिवम और उसके ताऊ का रिश्ता बाप बेटे जैसा था। वो उसे बड़े पापा कहकर पुकारता था। दोनों में बहुत प्रेम था। बता दें कि घर में 3 भाई रहते थे। इनमें सबसे बड़ा राजू यादव, बाबूलाल और फिर कमल यादव है। राजू की शादी नहीं हुई थी। वो बाबूलाल और उसकी पत्नी मंजू के साथ रहता था। वहीं इकलौता होने के कारण शिवम सभी का लाडला था। शिवम जब 2.5 साल का था तब उसकी मां का निधन हो गया था। राजू से उसका ज़्यादा लगाव था। अधिकांश समय दोनों साथ रहते थे। आपको बता दें कि श्योपुर में 2 दिन से खतरे के निशान से ऊपर बह रही पार्वती और चंबल नदी का जलस्तर अब कम होने लगा है, लेकिन क्या फ़ायदा। इस कम होते पानी में अब कोई उम्मीद नहीं बची है। अब वो दोनों कभी लौट कर नहीं आएंगे, बस उनकी यादें ही शेष हैं। नमस्कार।